सभी साथियों को जय भीम। साथियों, आज एक और खुशी हमारे पास आ गई। आप लोगों ने प्यार और सपोर्ट इतना किया कि शायरी बोलते बोलते अब अपने बहुजनों की और अपने समाज की गरीबों वंचितों की आवाज़ उठाने के लिए आज आपके बीच में हमने एक माइक और चैनल भी ले आया है, जो कि जल्द ही अब आपको खोल के दिखा रहे हैं। अभी तक क्योंकि हमने खोला नहीं, फ्लिपकार्ट से मंगाया था। इसमें क्या है सभी साथी देखें इसमें क्या है और अपने समाज के ऐसी क्या आवाज़ है कि जो हम आप लोगों के बीच में लाए हैं और जो अभी तक अत्याचार हो रहे हैं उसके लिए आवाज़ उठाने के लिए हम तैयार हैं। सभी साथी देखें और बताएं कि कैसा लगा। इनकलाब लाएगा, ये देश को बचाएगा, ये बाबा भीमराव के मिशन को अब बढ़ाएगा। जिंदाबाद जिंदाबाद। साथियों, ये फ्लिपकार्ट से आया है और अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो बताइएगा ज़रूर कि कैसा लगा। हमारे समाज का जो आवाज़ उठाने के लिए हम एक और चीज़ ले आए हैं, शायरी बोलते बोलते। शिरोमणि के नाम को, कबीर के कलामों को सलाम पेश करता है ये ज्योतिबा के काम को। आदर्श अपना मानता है ये तो काशी राम को। शिरोमणि के नाम को, कबीर के कलाम को। साथियों, ये रहा फ्लिपकार्ट का जो पर्चा आता है और ये है माइक जो हमने अभी चैनल जल्द ही बनाएंगे और आप लोगों के बीच में लाएंगे। और ये है माइक में लगाने वाला सोखता और ये है 5 मीटर की रीड जो मोबाइल से लगाकर और उसमें बनाया जाता है। साथियों, आप लोगों का और ये है जो चैनल पर नाम लिखेंगे हम अपना। सभी साथी को जल्द ही कल या परसों तक आप लोगों के बीच में चैनल का नाम मिला देंगे। और सभी साथी ऐसे ही सपोर्ट बनाए रहें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि हमारे भी समाज को पता चल सके कि हमारे बीच में एक और आवाज़ आ चुकी है। सभी साथियों को जय भीम, जय भारत, जय श्री राम।